दोस्तों ये देखो क्या क्या चीज है आपके पास इब्राहिम, बताओ हमें। कौन है? कौन सा? ये कलर और ये बताने वाली और पन्ना और ये और काले और काट काले काले। चलो आप रोड के ऊपर गाड़ी चला के दिखाओ हमें। काली आए पले है। हाँ। फोटो तियाली है। वो किधर जा रही है? टूल ऐसे तो हाँ काला वाली है। हाँ लाइट कलर काली है तो रेड कलर की गाड़ी। ताकि ऐसे तो ये आले लगे पर फोटे चलती है तो चलती का चले ना की क्रेन दिखाओ, क्रेन कैसे है? काली काली कलर ये ऐसे तो हुई है आके पहले ऐसे तो पंख ये वाली काली कलर ने ऑरेंज वाली क्रेन है। वो और क्या चीज है? काले काले ट्रक दिखाओ, ये कौन से कलर का है? ये येलो है, ये ब्लैक है। वाह प्यारा है दोस्तों। और ये ट्रक कौन से कलर का है जो आपके पास? ये व्हाइट है, इतना कोई काला काली कोई काली है। ऐसे तो इसे लगे पड़ेंगे। वो चलो आगे चलो दोस्तों, आगे देखते हैं क्या क्या चीज बढ़िया हमारे पास। वाह ये खरगोश बैठे हैं, ये बहुत सारे खरगोश हैं। वाह ये देखो दोस्तों फायर ट्रक और डॉगी पाता है। हाँ डॉगी भी है फायर में। ये देखो दोस्तों, हाँ ये ऊपर जाता है। नीचे गिर दिया। डॉगी उठाता ना इधर डाल दे। गिला है, पकड़ लिया। पकड़ लिया। पकड़ लिया। अच्छा कूद आया है। कूद आ रहा है। और बताओ और क्या चीज है आपके पास? अरे तो काली आली है। तो मैं तुम्हें चिताऊ अभी इधर लम्बे और अरे तो लम्बा हो गया भाई ये सकता। अरे तो लम्बा हो गया। वो अरे उनके पास भी बहुत प्यारा सा ट्रक है दोस्तों। इब्राहिम का भी बड़ा सा ट्रक है, अरे उनके पास भी बहुत बड़ा ट्रक है। इब्राहिम और खिलौने दिखाओ हमें। पानी पागल ताजे पानी पागल भाई ऐसे तो पानी की पागल भाई ऐसे कल ऐसे तो मम्मा तो रहा है। हाँ और दिखाओ खिलौने कौन से पड़े हैं। ये ट्रेन दिखाओ हमें। ये देखो दोस्तों, हाँ ये ट्रेन दिखाओ हमें। ये देखो ये ट्रक वाली ट्रेन है, इसके पीछे मिट्टी भी डालते हैं। डाल के दिखाओ कहाँ पे मिट्टी डालते हैं ट्रेन में। ऐसे तो टमाटर पाते आते बिलाते करते फिल्मी जाते करते टमाटर नीचे गिलाते हैं। हाँ और दिखाओ और रोड रोलर दिखाओ हमें। लोड हाँ ये वाला। हाँ ये रोड रोलर भाई रोडर और दो ट्रक्स हैं दोस्तों। वाह वो देखो हमारे पास प्यारा सा घर भी है, दिखाओ उसके अंदर एक छोटा सा लड़का बैठा है घर में। नहीं पन्ना है। हाँ तूला करने तो झूला खा रहा है। तो डाले कोने। हाँ वो डाले कोने रखे थे। वाह दोस्तों बहुत सारे खिलौने पड़े हैं, बहुत प्यारे ऐसे तो पलीटे आना है। पलीट ले डालूं मैं। हाँ भेज ले। पलीट आके ये देखो दोस्तों ब्रिज आ गया, ब्रिज बना रहे इब्राहिम। पलीट पीछे लगा हूँ मैं। सारा ऊपर कर ले। पीप डालिए इसे ले डालिए बोलिए पूरा पलीट लगाने था। या भी डालिए का ऐसे तो इधर डालिए था। पीप इधर डालिए था काली। पीप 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 ऐसे तो ये डालिए 1 2 डालिए था। बहुत डालिए भाई अल्ट्रा के पास। बहुत सारी पलीट लेने पास तो भाई इधर पलीट वाटी डालिए पलीट रहते था ऐसा तो
बाय बाय बोला दोस्तों, पापा बाय बाय दोस्तों।